तो गाइस पूरे 2-3 महीने के लंबे ब्रेक के बाद आपका भाई फिर से हाजिर हो चुका है आपके लिए कमाल का वीडियो लेकर। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसे क्रिकेट गेम के बारे में जिसको सुन के और खेल के आप कहेंगे, जी हाँ बिल्कुल यही कहेंगे आप। तो क्या है वो, कौन सा गेम है वो, कहां से आया है, मतलब किसने बनाया है, तो सब कुछ जानेंगे इसी वीडियो में। लेकिन इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट हो, मेरी आपसे गुजारिश है कि चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, ना पसंद आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन कमेंट में रीजन जरूर बताइएगा। और आपने अगर हमारा टेलीग्राम चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। वहां मैं आपको जो भी वीडियो बनाता हूँ और वीडियो में जो भी एप्लीकेशंस मैंने बताई होती हैं वो टेलीग्राम चैनल पर मिलती है। तो अगर आपने हमारा व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है तो वो भी आपको अबाउट पेज से ज्वाइन कर लेना चाहिए, क्योंकि वहां पे भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो चलिए गेम का नाम जान लेते हैं। तो गेम का नाम है हैंड क्रिकेट, लेकिन ये वो वाला हैंड क्रिकेट नहीं है जिस पर मैंने पहले वीडियो बनाई थी। हैंड क्रिकेट है तो, लेकिन ये जो हैंड क्रिकेट है ये एकदम मल्टीप्लेयर और ऑल इन वन है। इसमें आपको ह्यूमन कमेंट्री, टीम वर्सेस टीम और भी बहुत कुछ मिलता है। तो चलिए इसी के साथ और क्या क्या मिलता है ये भी जान लेते हैं, लेकिन कहाँ, अपने फोन के स्क्रीन पर। तो चलिए इसी के साथ करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो गाइस हम आ चुके हैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर और चलते हैं हैंड क्रिकेट ऐप में, और आपको मैं दिखाता हूं कि कैसे है ये एक बेहतरीन क्रिकेट गेम हमारी विजुअल इम्पेयर्ड कम्युनिटी के लिए। तो ओपन करेंगे तो इसे ओपन करेंगे हम। ध्यान रहे मैं यहाँ अभी इसका फ्री वाला वर्जन यूज़ कर रहा हूँ, तो अगर आपको ज़्यादा सुविधाओं का लाभ चाहिए तो आप पेड वर्जन ले सकते हैं, ज़्यादा नहीं, सिर्फ 30 रुपीज़ पर मंथ। यहाँ मेरा लेवल दिखा रहा है 54 लेवल। यहाँ से मैं पूरे स्टैट्स आपको, मतलब यहाँ से आप पूरे स्टैट्स मिल जाएंगे आपको, मैं दिखा देता हूँ। यूज़र नेम है, यहाँ से यूज़र नेम एडिट कर सकते हैं आप। यहाँ से हमारे स्टैट्स हैं। 135 मैचेस खेले हमने, 71 मैचेस जीते हैं, 52 समथिंग है कुछ विनिंग रेशियो। 4597 रन बनाए हैं हमने अभी तक। हाँ जी, तो 350 विकेट्स हैं हमारे 135 मैचेस में। 342.54 का स्ट्राइक रेट। इकोनॉमी बड़ी महंगी है, 18 की। 37 बेस्ट स्कोर है। 2 ओवर में 39 रन देकर 4 विकेट। बेस्ट स्पेल नहीं कहेंगे, लेकिन फिर भी यही है। 253 चौके, 298 छक्के हैं। शतक अर्धशतक नहीं है मेरा। बैट एवरेज 18, बॉल एवरेज 13। 6 बार मैंने बैट्समैन को डक पे आउट किया है। हैट्रिक नहीं लिया मैंने, 6 बार में मैन ऑफ द मैच बना। तो ये इस तरीके से हम स्टैट्स देख सकते हैं। ये शॉप जो है, यहाँ से आप कॉइन्स वगैरह खरीद सकते हैं, लेकिन मैं आपको प्रेफर नहीं करूँगा, क्योंकि आप जैसे खेलते हैं तो आपको खुद ही यहाँ गोल्डन बैट और गोल्डन बॉल मिलती हैं, इसे आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं कहूँगा कि आप यूज़ ना करें तो अच्छा है, क्योंकि गोल्डन बैट अगर आप यूज़ करेंगे सामने वाले पर तो एक तरीके से चीटिंग हो जाएगी। जब आप गेम खेलेंगे तो आपको इसके बारे में ज़्यादा समझ में आ जाएगा। ये नोटिफिकेशन है कि आपको अगर
किसी ने रूम वगैरह में चैलेंज किया है तो आपको नोटिफिकेशन वगैरह आ सकती है, यहाँ से आप नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको नहीं जाके दिखाऊंगा, यहाँ से हम सेटिंग में जा सकते हैं, सेटिंग में चलेंगे हम, यहाँ से लॉग आउट कर सकते हैं आप। ऐप सेटिंग्स, कलर यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, सेकेंडरी कलर, नोटिफाई न्यू टीम गेम, यानी कोई नई जो रूम बनती है यहाँ पे, मैं आपको आगे दिखाऊंगा तो उसके बारे में पता चले। यहाँ से आप इसे ऑन रख सकते हैं, फुल स्क्रीन मोड ऑन रख सकते हैं आप, ऑन ही है मेरा तो। कमेंट्री ऑन, एलोक्वेंस टीटीएस यानी टीटीएस कौन सी टीटीएस वॉइस में कमेंट्री हो ये आप डिसाइड कर सकते हैं। तो अब ये रीड यूज़र मैसेजेस क्या है, जैसे कि हैंड किट में आप जानते हैं मैं लाया 4 और सामने वाला लाया 6, तो दोनों का ये पड़ेगा। अगर आप इसे ऑफ कर देते तो सामने वाले का ये नहीं पड़ेगा, यानी बॉलर का ये नहीं पड़ेगा क्या लाया बॉलर, ये भी गूगल टीटीएस पड़ेगा। रीड यूजर स्टेटस यानी कि मतलब वो कब बॉल डालने को तैयार है या बैट करने को तैयार है, ये सब। बॉलर हिट भी यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ऑन ऑफ। ये सबसे काम का यूज कस्टम साउंड, इसे तो आप ऑन ही रखिएगा। उसके बाद देखिए जीरो यानी डॉट बॉल के आप साउंड यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। पहले आप डाउनलोड कीजिए यूट्यूब से साउंड इफेक्ट, और उसके बाद यहाँ से सीधे यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको ये ले जाएगा आपकी गैलरी में, वहाँ से आप इसे सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ही सेलेक्ट करेंगे 0 के लिए साउंड सेट हो जाएगा, 1 के लिए भी सेम यही है। मैंने सेट कर रखे, आगे मैं दिखाऊंगा आपको। 50 रन मतलब आपके 50 रन पूरे हो तो ढोलक वोलक बजवा सकते हैं आप यहाँ से। सेम वही 100 के लिए भी है। पार्टनरशिप, आउट यानी बोल्ड का या कोई भी साउंड आप लगा सकते हैं। डक, हैट्रिक, टॉस कॉइन फ्लिप, यहाँ से आप इसे तो नहीं बदलें, ये डिफॉल्ट में अच्छा ही है। क्लॉक टाइमर यानी मतलब यहाँ टाइमर भी रनिंग करता है, माफी चाहिए। हाँ, वार्निंग बेल मतलब अगर आप ज़्यादा देर तक बॉल नहीं फेंकते तो आपको एक वार्निंग मिलती है। नो बॉल की भी साउंड यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। विन साउंड भी सिलेक्ट कर सकते हैं। लूज साउंड भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से आपको सपोर्ट कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, रेट कर सकते हैं, फीडबैक दे सकते हैं, और इनके मोर ऐप्स भी चेक कर सकते हैं। वेबसाइट पर जा सकते हैं, ऐप के बारे में जान सकते हैं कि ये इनकी कंपनी का नाम है। तो यही था सेटिंग में। बैक आएंगे हम यहाँ से। अचीवमेंट्स, इसके लिए आपको प्ले गेम्स डाउनलोड कर लेंगे। इन्होंने कहा कि जब भी आप रेटिंग देने से पहले अगर आपको कोई एरर फेस करने पड़ रहे हैं तो हमें रिपोर्ट ज़रूर करें, ताकि इसके पीछे मकसद यही है कि इनको कोई मतलब बिना इनकी जानकारी में आए कोई गलत रेटिंग ना मिल जाए। यहाँ से मेन स्टार्ट होता है। यहाँ से आप कंप्यूटर के साथ खेल सकते हैं, मैं दिखाता हूँ। जैसे मैंने इस पे क्लिक किया, ओवर सेट करना है हमें। यहाँ डिफॉल्ट में 5 ओवर सिलेक्ट हैं, आप यहाँ से क्लिक करके चुन सकते हैं। तो मैं 5 ही रहने दूंगा। याद रहे फ्री यूजर्स 5 ओवर ही खेल सकते हैं। 10 विकेट, यहाँ 10 विकेट है। यहाँ विकेट भी वैसे ही सिलेक्ट कर सकते हैं आप। गेम मोड इजी, अब यहाँ इजी और एआई है। एआई होगा, जो एआई मोड है वो थोड़ा दिमाग लगाएगा, और इजी में तो आप इजी से जीत जाएंगे। तो इजी रहने देंगे फिलहाल। यहाँ से जैसे मैं प्ले करूँगा प्ले हो जाएगा ही। तो मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ 1-2 बॉल। यहाँ जैसे ही मैंने प्ले किया, ये कह रहा है फ्लिप द कॉइन। यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। डिफॉल्ट में हेड होता है, अगर मैं इस पर क्लिक कर दूंगा टेल हो जाएगा मेरा जो प्रेफरेंस होगा टॉस के लिए। ये देखिए, तो मैं फ्लिप पे क्लिक करूंगा, ये देखिए। तो कंप्यूटर महाशय टॉस जीत चुके हैं, गेंदबाजी चुन चुके हैं। स्टार्ट पे हम क्लिक कर देंगे और गेम हो चुका है स्टार्ट। एक बार फिर से स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो कह रहे हैं हम बैटिंग कर रहे हैं। तो देखिए
यहाँ से साउंड ऑफ कर सकते हैं आप, वाइब्रेशन भी ऑफ कर सकते हैं, कमेंट्री भी ऑफ कर सकते हैं। ये कह रहे हैं चूज योर नेक्स्ट हिट, तो मैं सेलेक्ट करता हूँ चौका। अब देखिएगा, सुनिएगा मैंने कौन सी साउंड लगाई हुई है, कस्टम साउंड का है। अगर आप कस्टम साउंड नहीं लगाएंगे तो आपको डिफ़ॉल्ट में मतलब अजीब सी साउंड सुनाई देगी। देखिए, ओहो, कंप्यूटर महाशय ने पहला ही तुक्का सही मारा। चलिए देखते हैं, 2 लाते हैं। देखिए, आपने सुना ना, ये कस्टम साउंड है, डिफ़ॉल्ट में एकदम अजीब सी साउंड मिलती है। चौका एक बार फिर से लाने की कोशिश करते हैं। जी हाँ, सुना ना आपने, इस तरीके से आप कस्टम साउंड लगाकर पूरा आनंद ले सकते हैं। 6 की कोशिश करेंगे। तो इस तरीके से बहुत ही मज़ा आता है इस गेम खेलने में। और टीम वर्सेस टीम, जो कि मैं आगे दिखाऊंगा, उसमें तो और मज़ा आता है। तो फिलहाल मैं इसे एग्जिट करूंगा। एग्जिट किया मैंने, और ये आपने देखा कंप्यूटर के साथ में। अब मल्टीप्लेयर मतलब एक प्लेयर और दूसरे प्लेयर, मतलब रियल प्लेयर से खेल सकते हैं, जैसे कि मैं और एक मेरा फ्रेंड। तो इस पर जैसे ही मैं क्लिक करूंगा, यहाँ से अब मैं खुद का रूम बना सकता हूँ और किसी फ्रेंड को इनवाइट कर सकता हूँ, या कोई रैंडमली आ सकता है। अब यहाँ देखिए, काफ़ी लोग होंगे जिनको मैं रिक्वेस्ट भेजूंगा और मुझे वो मेरी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लेंगे, तो मैं उनके साथ खेल सकता हूँ। यहाँ मयंक शर्मा जी हैं, यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। और क्रिस गेल है कोई, उन्होंने नाम बदल रखा है अपना असली नाम ना रख के क्रिस गेल रखा है, तो यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं इसे बैक करूँगा और हम चलेंगे अपने आखिरी ऑप्शन। यहाँ टीम वर्सेस टीम है, टीम बना के खेल सकते हैं। यहाँ रूम बने होते हैं और वहाँ 4 प्लेयर्स एक टीम में रहते हैं, 3 प्लेयर्स एक टीम में रहते हैं, और एक कैप्टन होता है और वो पूरी टीम को हैंडल करता है। इस पर क्लिक करेंगे हम एक बार, और यहाँ हम अपना कस्टम रूम क्रिएट कर सकते हैं। और प्लेयर जैसे ही आएंगे 4-5, हम उन्हें अपनी टीम में बांट सकते हैं। 2 टीम्स होती हैं, रूलर और वॉरियर नाम की। रिफ्रेश। अब देखिए, जो शिवा गौर है, ये इनका रूम है। 5 ओवर 10 विकेट और 1 जॉइनर, यानी 1 जना भी इनके रूम में है। ज्वाइन कर सकते हैं। ये अनमोल चड्ढा जी हैं, 2 ओवर 2 विकेट 1 जॉइनर। यहाँ 12 लोगों ने ज्वाइन कर रखा है इनका रूम, तो यहाँ अच्छी खासी टीम बनी होगी। फिलहाल मैं ज्वाइन नहीं करूँगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो फिलहाल इस तरीके से आप इस गेम को यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप कहेंगे तो मैं इसकी परचेसिंग पे भी वीडियो बना दूंगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप्स आपके लिए अबाउट पेज में अवेलेबल हैं, वहाँ से उन्हें आप ज्वाइन कर सकते हैं। मिलेंगे किसी अदर वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।